नमस्कार मी अरमान पठाण आपण बघत आहात शार्प न्यूज मालेगाव दिनांक अठ्ठावीस अकरा दोन हजार तेवीस रोजी निवेदन देण्यात आले होते त्यावर कारवाई न झाल्यामुळे धान्य वितरण कार्यालय मालेगाव का येथे आज अठरा बारा दोन हजार तेवीस पासून आमरण उपोषण हे मागण्या मान्य होत नाही तोपर्यंत बेमुदत उपोषण सुरू राहील असे मत आंदोलनकर्त्यांनी व्यक्त केले या कार्यालयात काही अधिकारी लोकांना पैसे देऊन प्रकरण दाबण्याचा प्रयत्न करीत असतात ज्या धान्यावर गोरगरीब जनतेचे हक्क आहे ते हक्क मारतात अधिकारी कामे कमी भ्रष्टाचार जास्त करतात असा अनुभव मिळतो येथे जनतेला दिवसा लुटले जाते या प्रकरणी वरिष्ठ अधिकारी डी एस ओला माहिती देण्यासाठी फोन करावे तर ते फोनही उचलत नाही आंध्र धरतोय असे वक्तव्य तेथे जमलेल्या जनतेच्या मुखातून ऐकवयास मिळत होते जनतेने तक्रार कोणाकडे करावी अशी गत झाली आहे मालेगावी जनता उपाशी अधिकारी मात्र तुपाशी कलील अहमद मोहम्मद सिकंदर जोर में इक्यावन चार महिला गट की दुकान है वहाँ पर कई औरत तो लोग का अंगूडा ले कर माल नहीं दिया गया पता बोलो माँ पता ये जहाँ गालिब नगर गालिब महिला बजट गट है और माल नहीं दिया तीन तीन महीने का अंगूडा ले दिया माल नहीं दिया बोलो अधिकारी को तो बोलते माल नहीं दिए माल देता है और माल देने को इनकार कर देता है और और यहाँ पान पाडिल है पगार पे नहीं है पगार पे नहीं बैठा के बढा काम हैं किसको माल बढ़ा के देता है किसको नहीं देता है या पान को हटना चाहिए अगर नहीं अटा तो पंधरा दिन के बाद हम फिर आंदोलन करेंगे की साधारण सात ते आठ महिन्यापूर्वी मी पिवळ रेशन कार्ड या ऑफिसच्या समोर पकडून माननीय जिल्हाधिकारी साहेबांना सांगून त्याच्यावरती संबंधित पोलीस स्टेशनमध्ये गुन्हा दाखल करायला लावला होता आणि गुन्हा दाखल झालेला आहे आपण मालेगाव शहर पोलीस स्टेशनमध्ये त्या संदर्भात बघू शकता माझ्या मित्रांनो माझं एकच म्हणणं आहे की जे ऑनलाईन भ्रष्टाचार जो चालू होता म्हणजे ऑनलाईन जे दुकाने चालू होतात त्या कोणाच्या आशीर्वादाने चालू होत्या त्या डी एस ओच्या आशीर्वादाने चालू होत्या अथवा जिल्हाधिकारी साहेबाच्या आशीर्वादन चालू होत्या अथवा अन्न पुरवठा मंत्री यांच्या आशीर्वादन चालू होतं आणि मेन म्हणजे आता मालेगाव शहरामध्ये असं झालं की गोरगरिबाला राशन मिळत नाही टायमावरती राशन मिळत नाही दुकाने वेळेवर उघडत नाही आणि एक एक दुकानदाराकडं पाच पाच सहा सहा सात सात दुकाने आहेत या संदर्भात मी तक्रारी केलेली आहे आणि मेन म्हणजे मी आपल्याला सांगू इच्छितो सगळ्यांना माहिती आहे तिकडे वरिष्ठ बसलेल्यांना की मी चार पाच दिवसापूर्वी माननीय छगन उज्ज्वल साहेबांना प्रत्येकच्या फोनवरती संपर्क साधला संपर्क साधून त्यांना मालेगाव शहरातील असलेल्या दुकानासंदर्भात माहिती कळवली आणि विनंती केली की के आपण तात्काळ कारवाई करायला आदेश करावे महोदय आणि साहेबांनी कारवाई करण्यासंदर्भात आदेश पण आपल्याला कारण इथं तर एवढं अन्न हे जे ऑफिस आहे अन्न धान्य अधिकारीचं ऑफिस इथं तर नगरसेवक इथं तर मंत्री बी बसला तरी ते काम करत नाही इतकं म्हणजे वाईट परिस्थिती इथे आता सरकारने अन्न सुरक्षा योजना सर्व देशामध्ये गावामध्ये सुरू केलेली आहे इथं वर्षभरापासून ऑनलाइन मध्ये बारा लोक जे शासनाने बसवले होते तर त्या लोकांनी म्हणजे जे गरिबांसाठी तो विषय गरीब गेले सुटून आणि जे पैसेवाले जे पैसे देणार त्यांचे त्यांनी ऑनलाईन टाकून आणि त्यांना रेशन चालू केलं आणि जे बिचारे खरोखर गरीब आहेत ज्यांना गरज आहे त्या लोकांना सोडून दिलं आणि आज आम्हाला त्यासाठीच आम्हाला इथं उपोषणाला बसावं लागलेलं आहे आणि जोपर्यंत जे लोक जे मध्ये जे पैसे घेऊन काम करत होते त्यांना जे शासनाने त्यांना कमी केलं पण आज दोन महिने झाले आतापर्यंत त्या लोकांना त्यांनी उपस्थित केलं नाही किंवा बसवलं नाही आणि आन ऑनलाईन काम बनच जोपर्यंत तिथं लोक चे, चे बसवणार नाही शासन तोपर्यंत आम्ही इथून उठणार नाही जिल्हा अध्यक्ष मैने जी आर लेकर ये दो हजार तेरा का जी आर आहे ये जीआर में ऐसा है कि के केसरी कार्ड को का ऑनलाइन करके अनाज दिया जाए मैंने इस जीआर के मुताबिक मेरी ऑफिस से 2018 हज़ार अठारह दो के अंदर मैंने लोगों के फॉर्म भरे हैं केसरी कार्ड पर अनाज मिलना चाहिए ऐसे मेरे यहाँ पर अरीजे बहुत पड़े हुए हैं हज़ारों से मगर आज तक उस पर कोई अमल नहीं हुआ ये एक फॉर्म विधवा का है ये विधवा भाई है इसकी परिस्थिति बहुत ख़राब है इसके भी केसरी कार्ड है ऐसे कई विधवाओं के मैंने फॉर्म भर के अंदर दिया हुआ है मगर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई बार बार पूछने के बाद भी उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया उसके बाद मैंने धरने आंदोलन का दो दूसरे महीने में आठ से दस महीना पहले मैंने एक अर्ज यहां किया था धरना आंदोलन का क्या अगर मेरी मांग पूरी नहीं हुई केसरी कार्ड अनाज नहीं मिला तो मैं धरना आंदोलन करूँगा मगर उन्होंने मुझको एक लेटर दिया तेहते साहब ने कि ये लेटर दिया और उन्होंने आश्वासन दिया था कि भाई तुम धरना आंदोलन मत करो हम तुम्हारे काम करेंगे मगर लेटर देने के बाद भी उन्होंने झूठ बोला और कोई काम नहीं हुआ इसलिए हमने मजबूर होकर के आज यहाँ पर धरना दिए है कि जब तक अब हमारा काम नहीं होता काम दिखाई नहीं देता जब तक हम उठने वाले नहीं उसके बाद ऑनलाइन का भी काम जल्द से जल्द शुरू किया जाए ऑनलाइन से बहुत सारी पब्लिक परेशान है इसलिए हमने यह धरना दिया है कि हमारी मांगों को पूरा किया जाए मालेगांव शहर के अंदर आवाम को जनता को अनाज का जो त्रास हो रहा था तकलीफ हो रही थी उसके बारे में हम 28 ग्यारह दो हज़ार तेईस को डी एस ओ साहब के पास भी गए और भुजबल साहब के पास भी हमने एक निवेदन दिया और उसमें हमने मांग किया हमारे आठ मुद्दे थे एक था मालेगाँव शहर में ऑनलाइन और अपडेट जो है वो शासन की तरफ से फ्री है मुफ्त है इसलिए फ्री में करके दिया गया ऑनलाइन का काम ताबो किया जाए शुरू किया जाए लेकिन यहाँ हो नहीं रहा ये हमारी एक मांगनी है दूसरी मांगनी ये थी कि भी साठ साल पुराने जो राशन दुकान है उनके जो मुम्बरान है उसमें किसी का निधन हो गया वो मर गए तुम चौकसी करो उनका ऑडिट रिपोर्ट क्लियर है कि नहीं उनके मिंबरान है उनके मुम्बरान है कि नहीं है सामने बुलाकर उनका पंचनामा करो उनका जवाब लो अगर कोई मर गया है तो वो तो दुकान रिजेक्ट हो गई उसको रद्द करो और वो पढ़े लिखे बेरोजगार मालेगांव शहर के अपंग बेवा बाई बेसहारा औरत हो या पढ़ी लिखी औरत हो या मालेगांव शहर में बेरोजगार शख्स है इंसान उसको वो लाइसेंस दिया जाए मालेगांव शहर में भाड़े से किराए से एक एक आदमी सात सात सतसठ पचप दुकान चला रहे हैं वो सब गैर कानूनी चल रही है ये सब रद्द करके नए लोगों को और अच्छे लोगों को अनाज दिया जाए दूसरी बात राशन दुकान नए लोगों की उसके बाद तीसरी बात यह है कि मालेगांव शहर में राशन दुकानों में एक रुपये की जो स्लिप आती है राशन भरने के बाद जो खाने खाने बने रहते हैं वो स्लिप के ऊपर अनाज दिया जाता है और आधार कार्ड उनके पास राशन कार्ड नहीं है ऐसे बीस हज़ार लोगों को मालेगाँव और शहर में राशन दुकानों से अनाज दिया जाता है उसका कारण है उसमें राशन दुकान वालों ने साढ़े चार हज़ार पाँच हज़ार एक एक शख्स से लिया है और स्लिप के ऊपर आधार के ऊपर वो अनाज देते हैं और उनका नाम मशीन में उन्होंने डाला है और मशीन में नाम कैसे आया हमारी मांगनी है कि मशीन में ये नाम कैसे आया वो राशन दुकान पर जाओ पंचनामा करो फूड सप्लाई अपील सा जो है उनको बोल रहे कि विजिट करो वहाँ जाके राशन में जब अनाज बनता तो उनसे पूछो कि तुम्हारे पास कार्ड नहीं तुमने अनाज कैसे लिया और मशीन में अनाज कैसे नाम कैसे आया वो चेक करके उनके ऊपर गुना दाखिल करो और दूसरी बात वो मालेगाँव शहर में ऐसे लोगों के कार्ड बंद किए जाए ऐसा और नए लोगों को राशन नए राशन कार्ड बना दिया में उन्नीस सौ पंचानवे में मालेगाँव शहर में राशन कार्ड बने नए राशन कार्ड और पीले कार्ड अट्ठाईस साल हो गए